व्हाट्सअप गाइस। सो हमने ये रैक मंगाया है हमारे 3D प्रिंटर्स को रखने के लिए। सो ऑन टेबल इट वाज टेकिंग टू मच स्पेस, लेट्स असेंबल इट। सो गाइस ये रहा हमारा सेटअप, सब प्रिंटर अपने प्लेस पे है, बस वायरिंग थोड़ा बहुत करना है। एंड जो टॉप रैक है फ़िलहाल उधर तो मैंने बॉक्सेस रखे हैं प्रिंटर का एंड अदर बॉक्सेस। अभी थोड़ा नीट एंड क्लीन लग रहा है। सो लेट्स रन द प्रिंटर एंड सी अबाउट द वाइब्रेशन, हाउ द वाइब्रेशन गोज़। लेट्स सी दैट। एंड हियर इट इज़ द प्रिंटर वर्किंग एंड वाइब्रेशन पूरा कम हो गया। जो टेबल पे वाइब्रेशन होता था उसके हिसाब से बहुत कम वाइब्रेशन है। सो गाइस दैट्स इट फॉर टुडे। इफ यू वांट योरसेल्फ अ कस्टम 3D print, just DM us and stay tuned for next update.